गाड़ी हमारा बोलेरो मैक्सी ट्रक प्लस है और इसका जो है रीजनरेशन चालू है। ये गाड़ी के अंदर ये ब्लिंक हो रहा है लाइट। एक चेक लाइट आ रहा है जो कि शूट मार्क ज़्यादा होने की वजह से आ रहा है और ये रीजनरेशन चालू है सेकंड स्टेज में।